अन्याय करने वाला और अन्याय सहने वाला दोनों ही व्यक्ति गलत होते हैं। गलत करने वाला तो गलत होता ही है, पर गलत सहने वाला भी उतना ही गलत होता है। इसलिए कभी भी अन्याय बिल्कुल भी मत सहना। अगर तुम्हें मालूम है कि तुम्हारे साथ कुछ गलत हो रहा है और फिर भी तुम चुप हो, आवाज़ नहीं उठा रहे हो, हमेशा तुमने चुप रहकर सब कुछ सहन किया है, तो ये भी कहीं ना कहीं गलत ही है। इसलिए कभी भी अपने ऊपर अत्याचार अन्याय इतना भी मत सहन करो कि कोई भी आपको दोषी मानने लगे। कुछ रिश्ते भगवान की मर्जी से ही खराब होते हैं, और कौन तुम्हारी ज़िंदगी में आएगा, कौन तुम्हारी ज़िंदगी से जाएगा, ये सब पहले से ही तय होता है। मेरी एक बात हमेशा याद रखना, रिश्ते बड़े लोगों से नहीं, अच्छे लोगों से होने चाहिए। कई बार लोग सोचते हैं कि यदि वो बड़े लोगों के साथ उठेंगे बैठेंगे या रिश्ते बनाएंगे तो वो ज़िंदगी में आगे बढ़ सकते हैं, लेकिन अगर तुम खुद के जैसे लोगों से रिश्ते बनाओगे ना, तो तुम ज़िंदगी में ज़्यादा आगे बढ़ सकते हो। चापलूसी करने से कभी भी किसी का भी भला नहीं होता। अगर ऐसा होता तो ईश्वर भी हाथों की लकीरों के आगे कभी भी उंगलियां नहीं बनाते। हमेशा याद रखा करो, जिनके पास इरादे होते हैं उनके पास बहाने नहीं होते। मुझे मालूम है मेरे बच्चे, तुम अंदर से बहुत टूट गए हो, हर तरफ से तुम्हें धोखा ही मिला है। इस ज़माने में रिश्तेदारी निभाने के लिए सिर्फ प्यार और प्रेम की ही नहीं, जेब में पैसा भी होना बहुत ज़रूरी है। क्या कभी किसी ने किसी गरीब के घर में रिश्तेदार को आते देखा है? जो चीज़ गलत है वो गलत है, गलत को गलत और सही को सही कहना सीखो। चुप रहकर कायर बनने से बेहतर है कि सही बोलकर बुरे बन जाओ। अक्सर लोग उनको अकेला छोड़ देते हैं जो ऐसा करते हैं। आजकल के ज़माने में चालाक होना बहुत ही ज़रूरी है, लेकिन अगर तुम्हारा दिल चालाक बनने का नहीं करता तो डरो मत और मत करो, लेकिन अपने साथ अन्याय बिल्कुल भी मत सहन करो। तुम दिल के बहुत साफ हो, जिनका दिल साफ होता है उनकी किसी से नहीं बनती, क्योंकि उन्हें आदत होती है कि वो हर बात मुंह पर ही बोल देते हैं। अच्छे इंसान मतलब ही नहीं होते, बस उन लोगों से दूर हो जाते हैं जिनको उनकी कदर नहीं होती। गलतियां सुधारी जा सकती हैं, गलत फहमियाँ भी सुधारी जा सकती हैं, लेकिन गलत सोच का कोई इलाज नहीं है। गलत सोच कभी नहीं सुधारी जा सकती, इसलिए अच्छे से रहो, अच्छी सोच रखो और खुश रहो।